नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हटके न्यूज़ चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे संसार में ऐसे अद्भुत पक्षी हैं जिनके लिए सीमाएं, समुद्र और ऊंचाइयां कोई मायने नहीं रखती। ऐसे ही 10 अद्भुत पक्षियों की उड़ान की ऊंचाई के बारे में जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर 10, सफ़ेद सारस व्हाइट स्टॉर्क। यह सारस लगभग 16,000 फीट की ऊंचाई तक उड़ान भरकर शानदार तरीके से उड़ता है। नंबर 9, बार टेल्ड गॉडविट। यह पक्षी 20,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ने में सक्षम रहता है और वो शानदार तरीके से उड़ सकता है 20,000 की फीट तक। नंबर 8, मालार्ड डक। यह जंगली बत्तख 6,400 मीटर यानी 21,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ान भर सकता है। नंबर 7, इंडियन कोंडोर। यह पक्षी 6,500 मीटर तक अर्थात 21,300 फीट की ऊंचाई पर उड़ान भरकर शानदार तरीके से उड़ सकता है। नंबर 6, बीडल्ड वल्चर। इसे आप दाढ़ी वाला गीद कह सकते हैं। यह 7,300 मीटर की ऊंचाई तक अर्थात 24,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ने में सक्षम रहता है। नंबर 5, अल्पाइन चाप। ये काले कौवे की तरह दिखने वाला पक्षी है, लेकिन इसकी चोंच पीली होती है। आमतौर पर यह अन्य पक्षियों से छोटा होता है, लेकिन यह 8,000 मीटर अर्थात 26,500 फीट की ऊंचाई पर उड़ने में सक्षम रहता है। नंबर 4, हुपर स्वान। यह बहुत बड़ा हंस है जो लगभग 8,200 मीटर अर्थात 27,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ने में सक्षम रहता है। यह दिखने में बहुत ही शानदार होता है। नंबर 3, बार हेडेड गूस। यह हंस लगभग 8,481 मीटर तक अर्थात 27,825 फीट की ऊंचाई पर उड़ने में सक्षम रहता है। नंबर 2, कॉमन क्रेन। यह एक प्रकार का सारस है जो 10,000 मीटर अर्थात 33,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ने में सक्षम रहता है। नंबर 1, रूपल ग्रिफॉन वल्चर। यह एक प्रकार का गीद है जो 11,300 मीटर अर्थात 37,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ने में सक्षम रहता है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।